हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों फिर सब सभी का स्वागत है टेकमेंट का एक नया वीडियो पे। सो फाइनली दोस्तों बोट के तरफ से और एक नया स्मार्ट वॉच मार्केट पे आने वाला है। बहुत ही जल्द आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। उम्मीद रख सकते हो कि सितंबर एंड तक नहीं तो अक्टूबर फर्स्ट वीक तक आप लोगों को ये जो स्मार्ट वॉच है ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं बोट वॉच जेनिट के बारे में। तो ये जो जेनिट है ये एक राउंड डायल के साथ आता है। तो सारी डिटेल्स के बारे में आज बात करेंगे। एक्सपेक्टेड प्राइस कितना हो सकता है उसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। लॉन्च डेट तो ऑलरेडी मैंने आप लोगों को बता दिया कि अप्रॉक्स इस टाइम के अंदर ये स्मार्ट वॉच आप लोगों को मार्केट पे देखने को मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बोट वॉच जेनिट ये जो स्मार्ट वॉच है ना, मैं बोलूंगा एकदम हायर एंड का भी नहीं है, एकदम बेकार लो एंड का भी नहीं है, मीडियम या एवरेज रेंज के अंदर इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो रिलाई करता है। सबसे पहले दोस्तों अगर मैं यहां पे बात करूं इसके स्क्रीन साइज को लेके, तो इस डिवाइस के अंदर आप लोगों को 1.3 इंच का राउंड आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। स्क्रीन क्वालिटी जो है वो अबव एवरेज आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। कंपनी क्लेम कर रहा है कि पहले से यहां पे जो टच रिस्पॉन्स है उसको काफी ज्यादा इंप्रूव किया गया है। और कहीं ना कहीं आप अगर देखते हो तो बोट वॉच फ्लैश जो था उसका ही कुछ एक सक्सेसर टाइप का कुछ बोल सकते हैं, या उसका ही कुछ इक्वल लेवल का जो स्मार्ट वॉच है उसको ये स्मार्ट वॉच को निकाला गया है। दूसरे नंबर पे दोस्तों अगर मैं बात करता हूं इसके ट्रैकिंग सिस्टम वगैरह का, तो ये जो डिवाइस है इसके अंदर आप लोगों को SpO2 मॉनिटरिंग, स्लीप मॉनिटरिंग एंड हार्ट रेट मॉनिटरिंग ये तीनों चीज देखने को मिल जाता है। बीपी मॉनिटरिंग एंड मेंस्ट्रुएशन साइकिल ट्रैकिंग ये जो दोनों फीचर्स है ये फीचर्स आप लोगों को इस स्मार्ट वॉच के अंदर देखने को नहीं मिल रहा है। मेंस्ट्रुएशन साइकिल ट्रैकिंग जो है वो तो चलो ठीक है, रहे ना रहे उतना ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, बट आजकल के टाइम पे बीपी मॉनिटरिंग जो है वो एक स्मार्ट वॉच के अंदर देना चाहिए। तो ये जो चीज है इस जगह पे मेरे को कमी लगा इस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच के अंदर। अब यहां पे बात आता है कि ये जो डिवाइस है इसको लेके क्या मैं फोन कॉल रिसीव कर सकता हूं या मैसेज वगैरह जो आएगा उसको पढ़ के उसका रिप्लाई कर सकता हूं? नहीं दोस्तों, ये जो स्मार्ट वॉच है इसके अंदर सिर्फ आप जो कॉल है उसको रिजेक्ट कर सकते हो या म्यूट कर सकते हो, एंड जो नोटिफिकेशंस वगैरह है उसको बस आप रीड कर सकते हो, उसके रिप्लाई वगैरह जो है वो नहीं कर सकते। प्राइस अगर हम लोग देखते मिनिमल रेंज का प्राइस के हिसाब से तो ठीक ठाक फीचर्स है, इसमें आप मेरे को कुछ प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला। अब अगर आते हैं कि वॉच फेसेस वगैरह का, जो बेसिकली एक स्मार्ट वॉच का मैं बोलूंगा एक कूल फीचर्स होते हैं, क्योंकि जो स्मार्ट वॉच है बेसिकली ये जो जेनिट स्मार्ट वॉच है इसके अंदर आप लोगों को 100+ क्लाउड बेस्ड वॉच फेसेस एंड उसके साथ साथ कस्टमाइजेबल वॉच फेसेस भी देखने को मिल जाते हैं। तो आप अपने हिसाब से उसको चेंज कर सकते हो एंड जो कूल फीचर्स या जो कूल वॉच फेसेस है उसको एंजॉय कर सकते हो। कहीं ना कहीं जो स्मार्ट वॉच का लुक्स है ना वो भी बहुत अच्छे से चेंज हो जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों स्पोर्ट्स मोड वगैरह का। तो ये जो डिवाइस है बोट वॉच जेनिट इसके अंदर आप लोगों को 7 डेली स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएगा, लाइक रनिंग, जॉगिंग, वॉकिंग, योगा मोड या वर्कआउट मोड। ये जो सारे छोटे मोटे जो स्पोर्ट्स मोड होते हैं वो सारे आप लोगों को देखने को मिल जाए। साइकिलिंग वगैरह को भी इस पे ऐड किया जाएगा। मेरे हिसाब से ये ठीक ठाक है, ज्यादा स्पोर्ट्स मोड हम लोग यूज भी नहीं करते, देख के भी कुछ फायदा नहीं होता है। तो जो हम लोगों के लिए मैं क्या बात करूं एसेंशियल है वो सारे जो फीचर्स है वो आप लोगों को स्पोर्ट्स मोड के अंदर प्रोवाइड किया जाता है। अब यहां पे बात आता है वेदर फोरकास्ट को लेके। दोस्तों आजकल के टाइम पे जितने भी स्मार्ट वॉचेस आ रहे हैं सबके अंदर आप लोगों को लाइव वेदर फोरकास्ट जो फीचर्स है वो देखने को मिल जाता है, एंड एज वेल एज बोट वॉच जेनिट के अंदर भी ये फीचर जो है आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। कभी कभी ये जो फीचर्स है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। अब बात आते हैं एक स्मार्ट वॉच मैंने ले लिया, उसको मैं जिम के टाइम पे या पानी वगैरह पे यूज कर रहा हूँ या बाहर निकलो बारिश वगैरह हो रहा है तो क्या करें उस टाइम पे, क्या ये जो डिवाइस है उसको झेल पाएगा? इस डिवाइस के अंदर दोस्तों आप लोगों को IP67 रेटिंग देखने को मिल जाता है। तो इसके चलते ये जो बोट वॉच जेनिट है ये डस्ट प्रूफ, स्वेट प्रूफ एंड उसके साथ साथ स्प्लैश प्रूफ भी बन जाता है। वाटर रेजिस्टेंट है, बेसिकली प्रूफ नहीं बोलूंगा, ये रेजिस्टेंट है। ज्यादा पानी से ये प्रॉब्लम हो सकता है या ज्यादा स्वेट से प्रॉब्लम हो सकता है, बट छोटा मोटा स्प्लैशेस से इस पर कोई भी असर नहीं होने वाला है। मेरे को तो काफी ठीक ठाक लगा जो IP रेटिंग प्रोवाइड किया गया है उसके हिसाब से।
नेक्स्ट मैं बात करता हूं कि ये जो डिवाइस इसको हम लोग कितना दिन तक यूज कर सकते हैं, लाइक इसका बैटरी बैकअप कितना है। बोट क्लेम कर रहा है 7 डेज का बैटरी बैकअप है। आप अगर हार्डकोर यूज करोगे तो 1.5 से 2 दिन का बैटरी बैकअप आपको मिल जाएगा। स्टैंड बाई मोड पे रखोगे तो 5 से 6 दिन का मैक्सिमम बैटरी बैकअप जो है वो आप लोगों को मिल सकता है इसके अंदर। बट मैं बोलूंगा 1.5 से 2 दिन का ही मान के चलो, क्योंकि एक स्मार्ट वॉच लोगे तो ऑब्वियसली उसको आप हार्डकोर यूज करने वाले, सारे नोटिफिकेशन ऑन रहेगा, उसका जो ब्राइटनेस है वो भी आप ऊपर नीचे करोगे, बार बार उसको चेक करोगे, वो जो स्पोर्ट्स मोड वगैरह है उसको एक्सेस करोगे, तो उस हिसाब से देखते हो तो 1.5 से 2 दिन का बैटरी बैकअप जो है वो आप लोगों को मिल जाएगा। उसके साथ साथ जेनिट के अंदर आप लोगों को म्यूजिक कंट्रोल भी देखने को मिल जाता है। ये नॉर्मल सा फीचर्स है, जनरली सारे जो स्मार्ट वॉचेस होते हैं उसके अंदर आप लोगों को म्यूजिक कंट्रोल फीचर्स जो है वो देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे बात है, ये जो स्मार्ट वॉच है इसके अंदर कुछ नया एक दो फीचर्स ऐड किया गया है, जहां पे सबसे पहले बात करता हूं मैं, यहाँ पे बिल्ट इन गेम्स वगैरह देखने को मिल जाता है। काफी नॉर्मल बेसिक गेम है, बट हाँ छोटा मोटा टाइम पास के लिए आप ये सारे गेम को एंजॉय कर सकते हो। एंड उसके साथ साथ यहाँ पे थिएटर मोड करके एक नया मोड इंक्लूड किया गया है, जिसके अंदर आपका जो ब्राइटनेस है उसको 0 पे रिड्यूस किया जाएगा एंड उसके साथ साथ जो नोटिफिकेशन है उसको म्यूट कर दिया जाएगा, ताकि आप यहाँ पे बैटरी वगैरह सेव कर सको एंड अपना जो थिएटर मोड है उसको एंजॉय कर सकते हो। बेसिकली थिएटर मोड भी उतना ज्यादा कुछ नहीं है, बेसिकली एक पावर सेविंग मोड ही है, जिसको ये जो बोट वॉच जेनिट है उसके अंदर कुछ नया नाम से इंट्रोड्यूस किया गया है। तो ये है दोस्तों ऑलमोस्ट स्पेसिफिकेशन ऑफ दिस बोट वॉच जेनिट। नाउ द टाइम इज टू से द प्राइस ऑफ दिस पर्टिकुलर स्मार्ट वॉच। देखो दोस्तों, जो भी स्पेसिफिकेशन मैंने देखा ना, मेरे को लगा 3000 के आसपास इसका प्राइस होना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। सेल वगैरह पे बात करी या बाद में भी बात को, सेल पे तो और कम होना चाहिए, बट हाँ फाइनल प्राइस जो है वो एटलीस्ट 2999 नहीं तो 3499 तक जा सकते, उससे ज्यादा होगा तो बेकार है। मेरे हिसाब से अंडर 3000 अगर इसका प्राइस रहेगा तो प्रॉपर है, जस्टिफाइड है इसके स्पेसिफिकेशंस, इसके प्राइस। बट हाँ उससे ज्यादा अगर 500 रुपए ज्यादा भी होता है तब भी ठीक ठाक है, बट अंडर 3000 ये प्रॉपर होता है। तो ये है मेरा दोस्तों ओपिनियन। अब यहाँ पे ओपिनियन का मैं बात कर रहा हूं तो फाइनली बता दूं कि आप लोगों को ये स्मार्ट वॉच लेना चाहिए कि नहीं। अगर आप एंट्री लेवल पे हिसाब से स्मार्ट वॉच चूज करने जा रहे हो, मतलब एकदम फर्स्ट टाइम एक स्मार्ट वॉच को यूज करना चाह रहे हो, आपका राउंड डायल पसंद आता है, देन यू कैन गो फॉर दिस स्मार्ट वॉच। और अगर इसका प्राइस अंडर 3000 है तभी मैं सजेस्ट करूंगा, उससे ज्यादा होगा तो मेरे हिसाब से कुछ फायदा नहीं है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्त लोगों के साथ शेयर कर देना, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अच्छे से रहना, ठीक से रहना।